सला आजकल इंस्टाग्राम का एक अलग ट्रेंड चल रहा है। इंस्टाग्राम खोलते ही कोई ये नहीं पूछ रहा है कि कैसे हो, क्या कर रहे हो। सबका अपना ट्रेंड चल रहा है कि किस कलर की चड्डी पहने हो, कितनी चड्डी पहने हो, कौन से रंग का चड्डी पहने हो। अरे दीदी, अगर तुमको इतना ही पता करना था कि कौन से कलर का चड्डी पहना है तो तुम जाके उसको पर्सनल मैसेज की रहती। ये वीडियो बना के पूरा ढिंडोरा का गाने का जरूरत था। दीदी, हम तुम्हारा सब खेला जान गए हैं कि तुम चड्डी की ब्रांड एम्बेसडर बनना चाहती हो। एक बात तो है कि हमारे यूपी बिहार के लड़के ना जिसको चाहे उसको फेमस कर दे। अब जो भी चड्डी पहन रहा है ना, एक बार झांक जरूर रहा है कि कौन से कलर का चड्डी पहने हैं, कहीं दीदी पूछ ना ले। चड्डी नहीं ससुरा, ताजमहल हो गया इतना फेमस। अरे बंद कर दे दीदी, जहाँ देखो फीड पे वहाँ चड्डी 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 चड्डी। नहीं कुछ